Hello to one and all. Welcome to One Stop Educational Channel, Learn with Hema. Here you shall find complete explanation of the lessons with answers covered from the entire lesson. This includes margin questions and workshop. Before we go ahead, one thing that I ask you to do is hit the like button, as I am sure you like this video. Also, if you are new to my channel, do subscribe my videos, my channels, and share my videos with your friends in need. So today we are going to understand a chapter of English from class 7, unit 3, 3.2, Compare a Program. Introducing guests, giving introductory speeches, commencing the performances, and giving prizes or awards, if any, letting the chief guest speak on the occasion, and finally offering a vote of thanks. So all these things we are going to study in this chapter. Compare a program. The very first thing is we shall start with getting ready for the program. That means when you have to start a program. As I said, this is an event where we host a program where a person who keeps the audience as well as the performers engaged. So, the start. Good morning, friends. It is a pleasure for me to welcome you all to this festive occasion. Please take your seats. May I request you to keep your mobiles switched off or on silent mode. Let us ring into the merry mood of youthful, creative expressions and forget our preoccupations and ringtones for the time being. So this is the very beginning what that girl is saying, whoever is performing this task of hosting a program, right? Of comparing a program. So this is the very beginning when you start of a program. You start with the greetings of the day. If it is morning, you wish good morning. If it is afternoon, you wish good afternoon. Or if it is evening, you wish good evening. So you always start any program with the greetings of the day. And it is of course a pleasure for the person who is organized or who is standing there to welcome you all, to entertain you all, the comparer, the very important person of the program. Hindi mein hum use sutradhar kehte hain. तो संचालक भी कहते हैं, सूत्रधार या संचालक, जो होस्ट है, जो सभी को कनेक्ट करता है, ऑडियंस से लेके जो परफॉर्म करते हैं, जो गेस्ट आते हैं, उन सभी को कनेक्ट करता है और वो सभी को गाइड करता है कि कौन सा प्रोग्राम कब होने वाला है या कब होने जाने वाले हैं. ऐसे तो इट इज़ अ प्लेजर फॉर मी टू वेलकम यू ऑल टू दिस फेस्टिव ओकेशन. फेस्टिव इट्स जॉयस. द मीनिंग इज गिवन ओवर हियर. The meaning is given over here. Festive means joyous. May I request you to keep your mobiles switched off? यानी आपको पहले welcome किया जा रहा है, and then she is asking you to keep your mobiles switched off or on silent mode so that you do not get disturbed by the ringtones during the program. Right? When the program, while the program is going on, the ringtones may disturb. So nobody should get disturbed, and therefore she is asking very politely for the audience to switch off or to keep their mobile phones on a silent mode. So what are the preoccupations? Preoccupations means whenever people come for any event or activity, they always have some work in pre-hand, or maybe they have to do it some after going back. So these are the preoccupations. That means they have this thing in their mind that अरे मुझे ये काम करना है, या मैं ये काम कर चुका हूँ तो इसका मुझे क्या और आगे रिमेनिंग बचा हुआ है. तो दे आर प्री ऑक्यूपेशंस जो हमारे दिमाग में दूसरे काम चलते रहते हैं. इंस्टेड ऑफ वेयर वी आर, उसके बारे में सोचने की बजाय हमारे पास और क्या क्या काम पेंडिंग है वो हम सोचते रहते हैं. तो दोज आर प्री ऑक्यूपेशंस. तो थोड़े टाइम के लिए हम अपने ये प्री ऑक्यूपेशंस को भूल जाए, तभी हम इस प्रोग्राम को अच्छे से इंजॉय कर पाएंगे. तो बहुत ही पोलाइटली इस कंपेरर ने यहाँ पे प्री ऑक्यूपेशंस को भूल जाने की बात की है और कहा है उसके लिए आप अपने मोबाइल फोन्स या तो साइलेंट मोड पे रख दो, नहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है तो आप स्विच ऑफ कर सकते हो. ओके, नाउ नेक्स्ट. ये तो सबको वेलकम कर दिया, बैठने के लिए बोल दिया. नाउ अराइवल ऑफ द डिग्निटरीज. डिग्निटरीज आर सम इम्पोर्टेंट पीपल.
और यू कैन से इम्पॉर्टेंट और इन्फ्लुएंशियल पर्सन्स हु नॉर्मली होल्ड अ रैंक समवेयर, कोई पोजिशन में रहते हैं, दे आर कॉल्ड डिग्निटरीज, नॉर्मली चीफ गेस्ट होम वी कॉल. दे आर समवन स्पेशल, सम दे हैव अचीव समथिंग इन देयर लाइफ एंड दैट इज वाई दे आर ऑन दिस पोजिशन दैट दे आर कॉल्ड एज गेस्ट्स, राइट. कोई किसी पोजिशन पर पहुँच जाता है, कुछ अचीव करता है, तभी वो बुलाया जाता है किसी दूसरे फंक्शंस में गेस्ट के तौर पे. हमारे भी स्कूल में फंक्शंस होते हैं, हम भी बुलाते हैं, आपके स्कूल में भी बुलाते होंगे. तो जब भी आप कोई प्रोग्राम अटेंड करते हो तो ये सारी चीज़ें जो हम आज पढ़ने वाले हैं, ये सभी चीज़ें आपके ध्यान में आएगी कि अरे हाँ हम ऐसे करते हैं. सो अराइवल ऑफ द डिग्निटरीज दैट इज द इम्पॉर्टेंट पीपल हैव अराइव्ड. आई एम हैप्पी टू अनाउंस दैट द डिग्निटरीज हैव अराइव्ड. आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू बी सीटेड. तो जो होस्ट है वो सबको बैठने के लिए कह रही है क्योंकि डिग्निटरीज आ गए हैं एंड शी इज हैप्पी फॉर दैट कि डिग्निटरीज हैव अराइव्ड ऑन टाइम. एंड आई रिक्वेस्ट अवर हेड गर्ल मिस शुभदा मुरारका टू एस्कॉर्ट द डिग्निटरीज टू द डायस. नाउ सी हियर द नेम हेड गर्ल. हेड गर्ल मीन्स एज अ स्टूडेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द एंटायर स्कूल ऑफ द गर्ल्स, शी इज द हेड गर्ल. मिस शुभदा मुरारका, तो हर नेम इज मिस शुभदा मुरारका एंड शी इज सपोज टू एस्कॉर्ट द डिग्निटरीज टू द डायस. एस्कॉर्ट द डिग्निटरीज मीन्स वेन एवर सच अ वीआईपी पर्सन कम्स टू योर स्कूल और टू योर एरिया, इफ यू कॉल हिम फॉर एनी फंक्शन, सो देर आर सम पीपल ऑलवेज ऑन द गेट टू रिसीव दोज डिग्निटरीज एंड टू लीड देम टू द प्लेस वेयर दे कैन सिट, है ना. सो शुभदा मुरारका वॉज गोइंग टू लीड द डिग्निटरीज टू द डायस. टू द डायस इज अ स्मॉल स्टेज प्रिपेयर्ड स्पेशली फॉर सच स्पेशल पीपल. एक छोटा सा स्टेज बनाया जाता है, छोटा स्टेज या फिर आप जहाँ पे प्रोग्राम हो रहा है वहाँ पर भी बिठाते हैं, नहीं तो प्रोग्राम होता है स्टेज पे, इसीलिए उसके अलावा एक छोटे सीट छोटा दूसरा स्टेज होता है जहाँ पे बिठाया जाता है. अगर स्टेज नहीं होता है तो फ्रंट सीट्स होती है स्पेशली मेड, स्पेशली कवर्ड या अलग टाइप की फ्रंट सीट्स होती है दो या तीन रो, तो वहां पर डिग्निटरीज को बिठाया जाता है. तो हियर देयर इज अ डायस. डायस इज अ स्मॉल स्टेज विच इज स्पेशली प्रिपेयर्ड, हाई प्लेटफॉर्म टाइप एक स्टेज होता है जो स्पेशली प्रिपेयर्ड होता है. दिस कैन बी द मेन स्टेज और अ सेपरेट स्टेज प्रिपेयर्ड. सो हु एस्कॉर्टेड, हु लेड द डिग्निटरीज टू द डायस? मिस सुभदा मुरारका, द हेड गर्ल ऑफ द स्कूल. ओके, नाउ नेक्स्ट, commencement of the program, that is the start of the program. Honorable chief guest of today's function and an artist of great renown, Shri Charudatta Diwan, president of Balanand Education Society, Shri Avadhut Pathak, our principal Dr. Ajinkya Parakhi, vice principal Dr. Shaila Singh, all our invited guests, parents, teachers and my dear friends, on behalf of Balanand Vidyalay, I extend a hearty welcome to you all. Now here, this function is of Balanand Vidyalay. That which school? Name of the school is Balanand Vidyalay. And on behalf of Balanand Vidyalay, the host is welcoming all the people, whether they be guests or parents or students or the school staff. It can be in the school staff, you can have the president of the institution, principal, vice principal, other teachers and all. So everyone is welcomed, one and everyone is welcomed. So this is the very first step. When the dignitaries arrive, they all are welcomed. That is honorable chief guest of today's function and an artist of great renown. Now who is the chief guest? This chief guest is an artist of great renown. That means he is a very famous artist, a very known person. And who is this person? Shri Charudatta Diwan. Then who is the president of Balanand Education Society? Shri Avadhut Pathak. And who is the principal? Dr. Ajinkya Parakhi. And who is the vice principal? Dr. Shaila Singh. So these are some of the people. These all are invited and therefore the host welcomes all these people. And she also says, we have gathered here for the inauguration of school art festival. So this is the function. Which is the function? The function is the inauguration of the school art festival.
That means the school must be very good at some artworks, and therefore the artworks prepared by students, the beautiful creative artworks prepared by the students, is going to be kept as an exhibition in the auditorium hall, which would be visible to all. Everyone are free to see that. And also this art festival starts with the you can say release of the books, and these books contains pictures of all these artistic works which the students have prepared. So the festival which is going to take place there is School Art Festival. Now, how does the program begins? How does the program starts? The first is lighting the lamp. Let us begin this auspicious occasion with something symbolic of knowledge and learning. And for this, I would like to request all the honorable members on the dais to kindly light the traditional lamp and offer prayers. Now, this is a must. ये तो एक चीज़ है जो हमेशा किसी भी प्रोग्राम में, चाहे कोई भी हो, आर्ट फेस्टिवल हो, एनुअल फंक्शन हो, स्पोर्ट्स हो, कोई भी फेस्टिवल फंक्शन जिसमें प्रोग्राम्स, कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं, ऐसा कोई भी फंक्शन होता है, तो उसमें ये लाइटनिंग ऑफ द लैम्प इज अ मस्ट. आफ्टर वेलकमिंग, द वेरी फर्स्ट थिंग दैट वी डू बिफोर द स्टार्ट ऑफ अ प्रोग्राम इज लाइटनिंग ऑफ द लैम्प. हम घर में भी कोई भी नए काम की शुरुआत दिया जला के करते हैं, तो हियर ऑल्सो द लाइटनिंग ऑफ द लैम्प होगा. ये एक पार्ट है प्रोग्राम का, एक जरूरी इंपॉर्टेंट हिस्सा है पूरे प्रोग्राम का. और ये हमारे स्कूल में भी अगर आप देखोगे, सभी के स्कूल्स में अगर एनुअल फंक्शंस होता है या कोई भी मीट होता है, तो इस टाइप का एक लाइटिंग ऑफ द लैम्प होता है जिसमें सभी डिग्निटरीज को बुलाया जाता है टू लाइट द लैम्प. तो यहाँ पे भी वही चल रहा है, लाइटनिंग द लैम्प के लिए बुलाया जा रहा है. इट इज रिक्वेस्टेड टू ऑल द ऑनरेबल मेंबर्स ऑन द डायस, मतलब वो जो स्टेज पे जितने भी ऑनरेबल मेंबर्स बैठे हैं, प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, प्रेसिडेंट ऑफ द बालानंद एजुकेशन सोसाइटी एंड द गेस्ट, जितने भी लोग बैठे हैं डायस पे, उन सभी को बुलाया जाता है. दे ऑल आर रिक्वेस्टेड टू कम टू लाइट द ट्रेडिशनल लैम्प एंड ऑफर प्रेयर्स. दैट इज एक छोटी सी प्रेयर होती है. फ्रेंड्स, लुक एट द अमेजिंग क्वालिटी ऑफ दिस लैम्प. और बाय द टाइम ये जो गेस्ट लोग लैम्प लाइट कर रहे हैं, उस वक्त इस लाइट की इम्पोर्टेंस बताता है होस्ट. यानी होस्ट चुप नहीं बैठता है, होस्ट विल कीप ऑन टॉकिंग, इट विल कीप ऑन एंगेजिंग द ऑडियंस. सो फ्रेंड्स, लुक एट द अमेजिंग क्वालिटी ऑफ दिस लैम्प, मतलब इस दिए की क्वालिटी के बारे में. इट्स टेलिंग अस टू लुक एट द अमेजिंग क्वालिटी ऑफ दिस लैम्प व्हेन लिट. That means जब वो जलाई जाती है, when it is lit. Not only does it carry the tremendous potential to break the darkness of the night, but also leaves way for a thousand other lamps to be lit from its flames. तो ये जो light है, ये इसमें इतना potential होता है, इतना ताकत होता है कि ये lit होकर जो अपने आसपास की darkness है उसको तो दूर करती ही है, लेकिन अपने अंदर इतनी ताकत रखती है कि अपने जैसे और हजारों फ्लेम्स को वो लाइट कर सके. यानी एक कैंडल से हम दूसरी कैंडल जलाते हैं, और अगर अंधेरा है तो हमने अगर एक कैंडल जलाया तो उसके आसपास का सभी एरिया एकदम रोशनी से भर जाता है ना, लाइटेड हो जाता है. सो इट ब्रिंग्स लाइट इन आवर लाइफ इन डार्कनेस. इट ब्रिंग्स लाइट इन द डार्कनेस, दैट मीन्स इन आवर लाइफ. एंड बट ऑल्सो लीव्स वे फॉर अ थाउजेंड अदर लैम्प्स टू बी लिट फ्रॉम इट्स फ्लेम्स. Likened to the lamp is knowledge. और जिस तरह से ये लैम्प है जो अपनी रोशनी फैलाकर अंधेरा दूर करती है, बिल्कुल उसी तरीके से नॉलेज है. Likened to the lamp is knowledge. The knowledge is same. Whoever takes this knowledge, it spreads like a light. मतलब एक पढ़ा हुआ इंसान दूसरे को पढ़ाएगा ही पढ़ाएगा. वो ऐसा नहीं है कि वो खुद पढ़ा है तो वो नॉलेज अपने तक ही सीमित रखेगा. It will use its knowledge and it will teach its knowledge. Whatever it knows, the person knows, it will try to spread it among the others also. So likened to the lamp is knowledge. Lamp ke jaisi hi knowledge hai. Knowledge too spreads light. Knowledge bhi light spread karti hai. Light matlab ye zaruri nahi hai ki tube light wali roshni ya andhere mein jo roshni hoti hai wahi roshni ho, but it enlightens your mind. Aapke dimag ke purzo ko pura khol deta hai. Khol deta in the sense ekdam अच्छे अच्छे नॉलेज आपके जहन में भर देता है. सो नॉलेज टू स्प्रेड्स लाइट.
एंड इट नीदर डिवाइड्स नॉर सब्ट्रैक्ट्स, और ये नॉलेज कभी भी घटता नहीं है। आप जितना भी नॉलेज गेन करोगे वो सिर्फ बढ़ेगा, कभी घटेगा नहीं। सो इट नीदर डिवाइड्स नॉर सब्ट्रैक्ट्स, सी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट दिस इज, इट नीदर डिवाइड्स नॉर सब्ट्रैक्ट्स, इट ओनली एड्स एंड मल्टीप्लाइज, ये सिर्फ बढ़ता है और मल्टीप्लाई ही होता है। मिस अनघा भाटिया ऑफ स्टैंडर्ड 7 एंड हर ग्रुप विल नाउ सिंग द स्कूल सॉन्ग। तो यानी ये लाइटिंग ऑफ द लैम्प हो गया है, उसके बाद में स्कूल सॉन्ग गाया जाएगा। एंड ये स्कूल सॉन्ग कौन गाएगी? मिस अनघा भाटिया ऑफ स्टैंडर्ड 7 एंड हर ग्रुप, यानी अनघा भाटिया और उसके ग्रुप ये स्कूल सॉन्ग गाएंगे। अभी हर स्कूल में स्कूल सॉन्ग हो जरूरी नहीं है, हाँ, लेकिन कुछ कुछ स्कूल्स में उनके खुद के सॉन्ग होते हैं बनाए हुए, स्कूल को प्रेज करते हुए, स्कूल के अचीवमेंट्स को बताते हुए, या स्कूल क्या ऑफर कर रहा है बच्चों के लिए या क्या दे रहा है बच्चों के लिए, ये सब कुछ इंक्लूड हो जाता है स्कूल सॉन्ग में। तो बालानंद विद्यालय का एक स्कूल सॉन्ग है, वो स्कूल सॉन्ग कौन गा रहा है? हु इज सिंगिंग दिस? मिस अनघा भाटिया ऑफ स्टैंडर्ड 7। वेलकम एंड इंट्रोडक्शन ऑफ द गेस्ट्स। अभी अनघा भाटिया ने स्कूल सॉन्ग गा दिया, उनका खत्म होने के बाद में होस्ट ने क्या किया है? वेलकम एंड इंट्रोडक्शन ऑफ द गेस्ट, यानी गेस्ट को वेलकम किया है और उनको इंट्रोड्यूस किया है ऑडियंस से। अभी स्कूल ऑथोरिटीज को पता है हु द गेस्ट इज, है ना, कौन है वो, क्या काम करते हैं, क्या अचीवमेंट्स हैं, लेकिन ऑडियंस जो बैठी है उनको तो नहीं पता है ना, तो उनको भी तो इंट्रोड्यूस करवाना पड़ेगा गेस्ट से। सो यहाँ पे ये वेलकम हो रहा है, एन इंट्रोडक्शन ऑफ द गेस्ट। अतिथि देवो भव, अतिथि देवो भव इज गेस्ट्स आर लाइक गॉड, है ना, जो मेहमान है वो भगवान के बराबर है। अवर इंडियन कल्चर रिगार्ड्स गेस्ट्स एट गॉड्स, है ना, हमारे इंडियन कल्चर में, इन अवर इंडियन कल्चर वी नॉर्मली रिगार्ड दैट दीज गेस्ट्स आर लाइक गॉड्स, सो वी शुड ट्रीट दीज गेस्ट्स वेरी वेल। लेट अस वेलकम एंड ऑनर अवर डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट्स, तो लेट अस वेलकम आवर डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट्स। डिस्टिंग्विश्ड मीन्स दे हैव अचीव्ड समथिंग एक्स्ट्रॉर्डिनरी इन देयर लाइफ, और दे हैव रियली अचीव्ड अ ग्रेट लॉट ऑफ थिंग्स इन हिज और हर लाइफ, एंड दैट इज वाई दैट पर्सन इज गेटिंग ऑनर्ड। सो ऑनर आवर डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट, स्पेशल गेस्ट यू कैन से। It is indeed our proud privilege to have amidst us a very eminent personality from the field of art and culture, renowned artist, a painter of international repute and proud recipient of many prestigious awards, president of Kala Ranjan Academy, Shri Charudat Diwan. My goodness, so many things about Shri Charudat Diwan. Shri Charudat Diwan is the president. So let us learn what he is. So whoever the host is, the host will obviously feel proud that this person is a guest in our school. So we are very happy to have him here and we feel proud that he is amongst us now today. It is indeed our proud privilege to have amidst us a very eminent personality, a very important person from the field of art and culture. That means this person is from which field or in what work he is busy. He is a person related to art and culture, and he is also a renowned artist, a famous artist. That is, his artistic works must be really very famous. A painter of international repute, and internationally his paintings are acknowledged. Matlab international level pe bhi unki paintings पूछी जाती है, तो इंटरनेशनल रेप्यूट, इंटरनेशनल लेवल पे भी उनका नाम है एज अ पेंटर। एंड ही इज अ प्राउड रेसिपिएंट ऑफ मेनी प्रेस्टिजियस अवार्ड्स, बहुत सारे प्रेस्टिजियस अवार्ड्स के भी प्राउड रेसिपिएंट है, बहुत सारे प्रेस्टिजियस अवार्ड्स उनको मिले हुए हैं। प्रेसिडेंट ऑफ कला रंजन अकेडमी, और ये जो है चारुदत्त दीवान, ही इज ऑल्सो द प्रेसिडेंट ऑफ कला रंजन अकेडमी। कला रंजन एक अकेडमी का नाम है और वहाँ के ये प्रेसिडेंट हैं श्री चारुदत्त दीवान। सो ही इज अ पर्सनैलिटी फ्रॉम द फील्ड ऑफ आर्ट एंड कल्चर, रिनाउंड आर्टिस्ट, अ पेंटर ऑफ इंटरनेशनल रिप्यूट एंड अ प्राउड रेसिपियंट ऑफ मेनी प्रेस्टिजियस अवार्ड्स एंड प्रेसिडेंट ऑफ कला रंजन अकेडमी। आई वुड रिक्वेस्ट आवर प्रिंसिपल टू वेलकम हिम बाय ऑफरिंग अ टोकन ऑफ आर लव एंड अप्रिसिएशन बुक्स, टू वॉल्यूम्स ऑफ चेरिश्ड लाइव्स ऑफ ग्रेट आर्टिस्ट्स।
Now this is something unique thing which they have done over here. Now the host, that the comparer, now the comparer is asking the principal to come and welcome the guest by offering him books, 2 volumes of Cherished Lives of Great Artist. 2 volumes, that means 2 books, part 1 or part 2 like that, or volume 1 and volume 2 like that. And this books contains the Cherished Lives of Great Artist, that means details about the lives of some great artist. So the 2 books contains what? There are no stories, novels, but there are some lives of great artists. It is about some great artist. Because it's an art festival, and because the chief guest himself is an artist, and therefore to honor him with the artistic works or cherished lives of some great artist, the books with this thing is would really be a great thing. So we are offering books because flowers might perish, but books can stay forever. So why the books are being offered instead of giving flower? Now we normally see when any chief guest comes, we give them a bouquet, right? We give them a bouquet of flowers. But these bouquet of flowers, what will happen to them? They will be kept aside, and finally after 3-4 days, though, the flowers will be waste. They will wither away. They will dry and they will wither away. They will perish. But what about the books? Books will remain forever. They will last forever. They will never perish. Kabhi kharab nahi honge. Wo rahenge. Jab tak wo insaan rahega, tab tak rahenge. Uske baad mein bhi rahegi books. To, aur ye bolne ke baad mein wo ruk jati hai. In between ye sab kaam ho jata hai. Principal jo hai, president ko honor kar rahe hai books deke. Aur phir jo host hai, the comparer hai. Thank you sir. यानी प्रिंसिपल सर को थैंक यू बोल रही है, बिकॉज प्रिंसिपल सर ने ऑनर किया है ना. सो हूएवर इज डूइंग एनी वर्क, शी इज गोइंग टू, और द कंपेयरर इज गोइंग टू से थैंक यू. आई वुड नाउ रिक्वेस्ट द कन्वेनर ऑफ दिस आर्ट फेस्टिवल, आर आर्ट टीचर, रिस्पेक्टेड मिस शिल्पा संघानी, टू वेलकम द बीकन ऑफ आर इंस्टीट्यूशन, द प्रेजिडेंट ऑफ बालानंद अकेडमी, मिस्टर अवधूत पाठक. तो अब चीफ गेस्ट का ऑनर तो हो गया है, द चीफ गेस्ट इज बीइंग ऑनर्ड. नाउ आई वुड नाउ रिक्वेस्ट द कन्वेनर ऑफ दिस आर्ट फेस्टिवल. द कन्वेनर मीन्स हु, द पर्सन हु हैज ऑर्गेनाइज्ड ऑल दिस थिंग्स, ऑर्गेनाइज दिस आर्ट फेस्टिवल, दैट इज कॉल्ड कन्वेनर, मीन्स द पर्सन हु ऑर्गेनाइजेज समथिंग. सो आई वुड नाउ रिक्वेस्ट द कन्वेनर ऑफ दिस आर्ट फेस्टिवल, द आर्ट टीचर. हु इज द कन्वेनर? द कन्वेनर इज द स्कूल्स आर्ट टीचर, respected Miss Shilpa Sanghani. The name of the teacher is Miss Shilpa Sanghani. And what is she asked to do? She is asked to welcome the beacon of our institution, the president of Balanand Academy, Mr. Avadhut Pathak. That means she is asked to welcome the president of this Balanand Academy. After she welcomes the president of Balanand Academy, now what the comparer says? I would now request our school captain and cultural in charge, Miss Subhadda Murarka, to welcome our ever inspiring dynamic principal, Dr. Ajinkya Parkhi sir. So now the guest is honored, the president of the school is honored, now the principal of the school. And who is going to welcome the principal? Miss Subhadda Murarka, she is the head girl, right? Miss Subhadda Murarka, she is going to welcome the principal, Dr. Ajinkya Parkhi sir. And what is said about sir? That the sir is very ever inspiring and dynamic. That is, their principal is ever inspiring and dynamic. He always inspires others in the school, teachers, to work hard and work for the betterment of the institution. And also dynamic. Dynamic means ready to take up new experiments, ready to do new things. Experiment or do. So that is why the word dynamic is introduced. So this is the way a comparer has to say something good about the person whom they are welcoming. So this is how jo guest aate hain unko bhi acha lagta hai, feel hota hai, proudness feel hota hai ki yes, are they are telling us this, they are giving us such respect. So the person who is a comparer has a lot of responsibility over its shoulders of handling the program, ना उस program को smoothly चलाना और एकदम अच्छे से कि सभी खुश हो जाए, तो एकदम बहुत बड़ी responsibility है comparer के कंधों पर.
रहती है हमेशा। अवर एंथुजियास्टिक वाइस प्रिंसिपल विल बी वेलकम्ड बाय मिस अनघा भाटिया। अनघा भाटिया सेवेंथ की स्टूडेंट थी जिसने स्कूल सॉन्ग गाया था अपने ग्रुप के साथ। सो अनघा भाटिया इज गोइंग टू वेलकम द वाइस प्रिंसिपल। ओके, सो शी वेलकम्स द वाइस प्रिंसिपल। नाउ थैंक यू डियर अनघा, दैट मीन्स ऑल द फोर पीपल आर वेलकम्ड, द चीफ गेस्ट, द प्रेजिडेंट ऑफ बालानंद अकेडमी, द प्रिंसिपल मिस्टर अवधूत पाठक, दैट इज द प्रिंसिपल एंड द वाइस प्रिंसिपल। All are welcomed. All the four dignitaries are welcomed. Now let us go ahead. The very first is introductory speech. To apprise you about the art festival, I request the principal, respected Dr. Ajinkya Parkhi, to deliver his introductory speech. To apprise the program, to apprise you about the art festival. Apprise means tell what the art festival is about, or tell what the today's program is all about, or giving you more information about this art festival. That is apprise. The meaning of apprise is this thing. And who is being asked to do this appraisal of art festival? The principal, respected Dr. Ajinkya Parkhi, to deliver his introductory speech. That means Ajinkya Parkhi sir, the principal of Balanand Academy, is requested to give an introduction speech, and in which he will give the appraisal about the art festival. That means he will give more information about the art festival. Book release. Friends, we have prepared here a volume comprising photographs of all the beautiful and unique pieces of art which are displayed today in the auditorium. They are the artistic and skillful contributions from our students. I request the chief guest to release this special book on this occasion and formally inaugurate the art festival. So the speech is over here in the introduction. See, this dot dot dots are given now. That means this activity is done. Now book release. The art festival is basically, this is the main work of the art festival, to release the book. So you have, she says over here, friends, we have prepared here a volume comprising photographs of all the beautiful and unique pieces of art. So the photographs of all the unique pieces of art which are displayed today in the auditorium. That means there is an exhibition kind also. The artworks, the creative artworks of the students are displayed in the auditorium hall. And they are open to all. Everyone can see this, the creative work of the students. So the pictures of these creative works are taken and compiled in a book form, and they are kept together, compiled in a book form. Ek book banai gayi hai in sabhi ke photos ki, aur usi book ka aaj inauguration hone wala hai, release hone wala hai. Yani publish hone ke baad mein ye jo books ka release function hota hai, jisme unka chief guest ke through release karwate hai, uske haath se book ka copy ka ribbon katwate hai, और फिर उसके बाद में उसको पब्लिक के लिए सेल के लिए रखते हैं। दे आर द आर्टिस्टिक एंड स्किलफुल कॉन्ट्रीब्यूशंस फ्रॉम अवर स्टूडेंट्स। तो ये जो एग्जीबिशन में जो रखे गए हैं ना, वो आर्टिस्टिक और स्किलफुल कॉन्ट्रीब्यूशन है स्टूडेंट्स की तरफ से, स्टूडेंट्स ने बनाए हैं ये सब। सो आई रिक्वेस्ट द चीफ गेस्ट टू रिलीज दिस स्पेशल बुक ऑन दिस ओकेशन। तो चीफ गेस्ट से रिस्पेक्ट किया जा रहा है कि इस बुक को रिलीज करे, दैट मीन्स कट द रिबन एंड फॉर्मली इनॉग्यूरेट द आर्ट फेस्टिवल। और उस रिबन कट करने से हमारा जो आर्ट फेस्टिवल का इनॉग्यूरेशन हो जाता है। इनॉग्यूरेशन मींस द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ एनीथिंग। थैंक यू सर, यानी ये काम भी हो गया तो थैंक यू उनको कहा गया है। आई नो दिस हैज अरोस्ड क्यूरियोसिटी इन यू टू सी द एग्जीबिशन, आफ्टर दिस प्रोग्राम यू कैन टेक दैट प्लेजर। दैट मीन्स अब क्योंकि मैंने आपको बता दिया है आर्ट एंड आर्टिस्टिक स्किल्स के कुछ यूनिक पीसेस ऑडिटोरियम हॉल में एग्जीबिशन के लिए रखे हुए हैं, तो आपको उत्सुकता होगी वहां जाके देखने की, लेकिन आप ये प्रोग्राम के बाद में जाकर देख सकते हो, ऐसा उस होस्ट ने कहा, कंपेयरर ने कहा। नेक्स्ट, कल्चरल प्रोग्राम। नाउ स्टार्ट्स द कल्चरल प्रोग्राम। आई नो यू ऑल आर ईगरली वेटिंग टू लिसन टू द जेम्स ऑफ म्यूजिक फ्रॉम आर स्कूल। We now invite this talented band of musicians to display their talent. We proudly present the Taal Kacheri. Ab now ye jo hai, the first program that they are going to start is, it's a music from our school. And they say the
I know you all are eagerly waiting to listen to the gems of music. That means the students who are going to do or play this music are really very talented or are really very good, excellent maybe at music. तो इसीलिए ये कहा गया है वो बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे म्यूजिक में, इसीलिए उन्हें जेम्स कहा गया है, जेम्स ऑफ म्यूजिक फ्रॉम आर स्कूल. एंड वो इन्वाइट करती है जो कंपेरर है, कंपेरर इन्वाइट्स द बैंड ऑफ म्यूजिशियंस टू डिस्प्ले देयर टैलेंट. म्यूजिशियंस को इन्वाइट कर रही है टू डिस्प्ले देयर टैलेंट. वी प्राउडली प्रेजेंट द ताल कचेरी. ताल कचेरी इज वॉट अ काइंड ऑफ बैंड जहाँ पे म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स भी है, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं बच्चे, प्लस कुछ सिंगर्स भी है जो सिंगिंग भी करते हैं. तो दैट इज कॉल्ड ताल कचेरी. हाँ, एक ग्रुप में जैसे बैठे रहते हैं सब लोग, ताल कचेरी. दिस इज द प्रॉपर वर्ड गिवन फॉर द म्यूजिक कॉन्सर्ट आप बोल सकते हो. साहिल ऑफ स्टैंडर्ड 10A विल गिव अ वोकल रेंडिशन एंड द सेम पीस विल बी डेमोन्स्ट्रेटेड ऑन डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स. लेट्स एंजॉय द ताल कचेरी. तो कौन क्या करने वाला है वो बताया है. साहिल ऑफ 10A इज गोइंग टू गिव द वोकल रेंडिशन. वोकल मीन्स वॉइस, वोकल मीन्स वॉइस, रेंडिशन मीन्स गिविंग इट अ फॉर्म. तो अपने वॉइस से एक म्यूजिक निकालेगा, गले से एक म्यूजिक निकालेगा या कुछ गाएगा, और वही सेम चीज फिर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स पर बजाई जाएगी या गाई जाएगी. ये दिस इज म्यूजिक ओनली. अब कौन से बच्चे कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाएंगे? वर्षा ऑन मृदंगम, विवेक ऑन ढोलक, जुबिन ऑन तबला एंड गोविंद ऑन घाटम. सो दीज ऑल आर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स. अगर आपको चाहिए तो आप इन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स का फोटोज गूगल पे सर्च कर सकते हो, तो आपको पता चल जाएगा. तो ये सब फर्स्ट प्रोग्राम के बारे में. तो यहाँ पे कंपेरर का क्या काम है, व्हाट इज द वर्क ऑफ द कंपेरर? शी गिव्स अस अ कंप्लीट इंफॉर्मेशन अबाउट द प्रोग्राम विच इज गोइंग टू टेक प्लेस नाउ. और कौन करने वाला है, किस में क्या क्या है पार्टिसिपेंट्स, वो सब वो बताते हैं. सो वर्षा ऑन मृदंगम, विवेक ऑन ढोलक, जुबिन ऑन तबला एंड गोविंद ऑन घाटम. सो लेट अस हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज. दैट मीन्स ये डॉट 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 आया, दैट मीन्स द प्रोग्राम इज डन. सो नाउ लेट अस हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर द एक्सलेंट डेमोन्स्ट्रेशन. सो सभी लोगों से कहा जाता है कि तालियां बजाए, क्योंकि इतना अच्छा प्रोग्राम दिया है बच्चों ने, तो तालियां तो बनती ही हैं. सो दिस इज द थिंग विच अगेन एंड अगेन द होस्ट और द कंपेरर कीप्स ऑन टेलिंग टू द ऑडियंस टू क्लैप आफ्टर एवरी परफॉर्मेंस. लेट अस हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर द एक्सलेंट डेमोन्स्ट्रेशन. तो लेट अस हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर द एक्सलेंट डेमोन्स्ट्रेशन, मतलब इतना अच्छा प्रोग्राम प्रेजेंट किया तो तालियां तो बनती है. डिफरेंट स्टेट्स डिस्प्ले द यूनिक आइडेंटिटी थ्रू रिस्पेक्टिव कल्चर. स्टैंडर्ड 7C विल नाउ गिव अ ब्यूटिफुल प्रेजेंटेशन ऑफ द फेमस कोली डांस फ्रॉम महाराष्ट्र. तो अब वो बता रही है, वो इंट्रोड्यूस कर रही है कि नेक्स्ट जो आ रहे हैं वो कौन आ रहे हैं. स्टूडेंट्स फ्रॉम स्टैंडर्ड 7C एंड वॉट दे आर गोइंग टू परफॉर्म, दे आर गोइंग टू परफॉर्म कोली डांस. कोली डांस इज अ स्पेशलिटी ऑफ महाराष्ट्र. महाराष्ट्रियन स्पेशली फिशरमैन्स, देयर डांस इट इज कोली डांस. एंड वाई इट इज सेट डिफरेंट स्टेट्स डिस्प्ले द यूनिक आइडेंटिटी. वाई इट इज सेट डिफरेंट स्टेट्स डिस्प्ले द यूनिक आइडेंटिटी? बिकॉज एवरी स्टेट हैव अ यूनिक आइडेंटिटी एंड इट कैन बी डिस्प्लेड थ्रू देयर कल्चर. राजस्थानीज हैव देयर ओन कल्चर डांस फॉर्म, नॉर्थ इंडियंस हैव देयर ओन कल्चर, ईस्ट इंडियंस हैव देयर ओन कल्चर, देयर डांस फॉर्म्स, इवन साउथ इंडियंस हैव देयर ओन कल्चर, देयर डांस फॉर्म्स. एवरीथिंग इज अकॉर्डिंग टू द स्टेट दे परफॉर्म. सो हियर दे से दैट द डिफरेंट स्टेट्स डिस्प्ले देयर यूनिक आइडेंटिटी थ्रू देयर रिस्पेक्टिव कल्चर एंड स्टैंडर्ड 7C विल नाउ गिव अ ब्यूटिफुल प्रेजेंटेशन ऑफ द फेमस कोली डांस फ्रॉम महाराष्ट्र. सो दे आर गोइंग टू परफॉर्म कोली डांस. नाउ डॉट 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 आर देयर, दैट मीन्स द परफॉर्मेंस इज ओवर. वॉट अ वंडरफुल प्रेजेंटेशन. ऑफकोर्स आफ्टर एवरी प्रोग्राम दिस हैज टू बी सेड. नाउ लाइट कॉमेडी प्ले विल बी प्रेजेंटेड बाय स्टैंडर्ड 9C. नाउ अ लाइट कॉमेडी इज गोइंग टू बी देयर. थोड़ा ड्रामा तो बनता ही है ना डांस प्रोग्राम्स के, म्यूजिकल प्रोग्राम के बीच में, उसका अपना ही एक मजा है. तो वो एक कॉमेडी प्रोग्राम है यहाँ पे, ड्रामा ऑफ 9C. 9C स्टूडेंट्स आर गोइंग टू परफॉर्म दिस. आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट 9th आर्टिस्ट टू परफॉर्म देयर प्ले द बॉय कम्स होम बाय A.A. Milne. नाउ जो प्ले वो करने वाले हैं, वो प्ले का नाम है द बॉय कम्स होम एंड इट इज रिटन बाय A.A. Milne.
This was indeed a fantastic performance. Now you can see there are three dots. So this was indeed a fantastic performance. बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था इनके द्वारा. Now comes the prize distribution. You are all eagerly, मतलब ये भी नया प्रोग्राम चालू हो गया, ये कल्चरल प्रोग्राम यहाँ खत्म हो गए. Now see, you are all eagerly waiting for the prize distribution. There are butterflies in your stomachs. You will soon be relieved of your anxiety. Everyone is unique in his or her potential. All are talented, yes, but some do perform better and their talent needs to be appreciated. I would now invite the chief guest to declare the prize winners and give away the prizes for the different categories of art. Thank you, sir. डॉट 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 आया है, यानी ये प्रोग्राम भी हो गया और फिर उनको थैंक यू सर कहा गया है. और ये जो है ये है प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें थ्रू आउट द ईयर जिन बच्चों ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, अच्छा काम किया है, उन लोगों को प्राइजेस दिया जाएगा. अब सभी बच्चों के मन में ये रहता है कि अरे किसको प्राइज मिलेगा, मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा. तो देर इज़ अ नर्वसनेस, देर इज़ अ सर्टन काइंड ऑफ नर्वसनेस अमॉन्ग द स्टूडेंट्स. So this is called as butterflies in your stomach. So this is a phrase, butterflies in your stomachs. This is a phrase and you can frame a sentences on this, butterflies in your stomach. Normally in the exams teachers do ask this kind of question. So butterflies in your stomach, if I ask you to frame a sentence, you can write on the day of my result there were butterflies in my stomach, or on the day of the result I could feel butterflies dancing in my stomach or fluttering in my stomach, like that. So you will soon be relieved of your anxiety. मतलब जो nervousness है तुम्हारी वो जल्द ही दूर हो जाएगी, क्योंकि हर इंसान अपने आप में unique है, यानी हर इंसान में कुछ ना कुछ importance या कुछ ना कुछ अच्छा होता है और कुछ ना कुछ ताकत होती है कुछ करने की. लेकिन सभी टैलेंटेड है, होते तो सभी टैलेंटेड है, लेकिन कुछ में कुछ खास बात होती है, इसीलिए वो प्राइज लेके चले जाते हैं. तो ऐसा नहीं है कि जिनको प्राइज नहीं मिला है उनको कोई टैलेंट नहीं है, उनके पास भी टैलेंट है, बट कुछ में थोड़ा ज़्यादा होता है इसीलिए वो प्राइज ले जाते हैं. सो अब चीफ गेस्ट को बुलाए गए हैं प्राइज देने के लिए, और फिर उनके बाद में जब प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है तो उनको थैंक यू कहा जाता है. सो आफ्टर एवरी एक्टिविटी थैंक यू इज बींग सेड, addressed by the chief guest. I would now request our illustrious chief guest to address the audience. तो अब illustrious chief guest, यानी कि ये हमारे इतने जो illustrious किसको कहते हैं, shining को, the shining star, the upcoming person, the shining star, या जिसने बहुत कुछ achieve किया हो उसको illustrious का नाम देते हैं. So illustrious chief guest को to address the audience, that means now chief guest will come and say a few words. ये एक program बीच में होता ही है, speech का program, जब इन guest लोगों को बुलाया जाता है dais पे speech देने के लिए. और देखो dot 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 आ गया, यानी इनका speech भी खत्म हो गया, और thank you sir, उसने thank you कहा है comparer ने. Your speech has given us wonderful insights on various aspects of art and culture. That means आपने जो speech दी है हमें उस स्पीच के बदौलत हमें बहुत कुछ जानकारी मिली है आर्ट एंड कल्चर में. वी हैव गॉट मच मोर इन्फॉर्मेशन ऑन आर्ट एंड कल्चर. वंडरफुल इनसाइट्स, इनसाइट्स मीन्स गेटिंग इन्फॉर्मेशन. वी आर इमेंसली ग्रेटफुल टू यू फॉर योर इनवैल्यूएबल वर्ड्स ऑफ एनलाइटनमेंट. और हम आपके बहुत बहुत आभारी है क्योंकि आपने हमें ये नॉलेजेबल चीजें हमसे कही है. वी आर grateful to you, we are thankful to you that you have given us such a wonderful piece of knowledge or enlightenment. And lastly, after the speech of the guest, vote of thanks. Always remember students, कोई भी program हो, ये जितने भी यहाँ पे हमने points देखे हैं pointers, ये सभी के सभी हर program में होते हैं. और last का सबसे important, first welcome of the guest है and last vote of thanks है. बिना वोट ऑफ थैंक्स के कोई भी प्रोग्राम खत्म नहीं होता है. बिफोर वी ड्रॉ द कर्टन, आई टेक द अपॉर्चुनिटी टू थैंक ऑल दोज हु हैव लेंट अ हेल्पिंग हैंड टू मेक दिस आर्ट फेस्टिवल मीनिंगफुल. एंड फॉर द फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स, आई इनवाइट द कन्वेनर ऑफ दिस प्रोग्राम, आवर आर्ट टीचर मिस शिल्पा संघानी. ये बहुत ज़रूरी है
कि बिफोर वी ड्रॉ द कर्टन, बिफोर वी ड्रॉ द कर्टन मीन्स बिफोर वी एंड द प्रोग्राम, आई टेक द अपॉर्चुनिटी टू थैंक ऑल दोस्त, मतलब ये मुझे मौका मिला है और मैं इस मौके का पूरा फायदा उठा के उन सभी लोगों को थैंक यू कहना चाहती हूँ जिन्होंने इस प्रोग्राम को मीनिंगफुल और सक्सेसफुल बनाने के लिए काम किया है. दैट मीन्स जितने भी लोगों ने हु हैव लेंट अ हेल्पिंग हैंड टू दिस टू मेक दिस आर्ट फेस्टिवल मीनिंगफुल, उन सभी लोगों को मैं थैंक यू बोलती हूँ. एंड फॉर द फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स आई इन्वाइट द कन्वेनर ऑफ दिस प्रोग्राम, अवर आर्ट टीचर मिस शिल्पा संघानी. और फॉर्मल वोट ऑफ थैंक्स के लिए, मतलब जो कंपेयरर है उसने तो थैंक यू बोल दिया है, लेकिन एक फॉर्मल थैंक यू थैंक्स गिविंग स्पीच होना चाहिए. और उस थैंक्स गिविंग स्पीच के लिए किसे बुलाया गया था? मिस शिल्पा संघानी. तो यहीं पर हमारा ये प्रोग्राम भी एंड होता है और हमारा लेसन एक्सप्लेनेशन भी एंड होता है. अब हम जाते हैं इंग्लिश वर्कशॉप की तरफ. वो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, आप वहां देख सकते हैं और पूरे आंसर्स आप पा सकते हैं. मार्जिन क्वेश्चन आंसर्स भी है, एक्स्ट्रा क्वेश्चन आंसर्स भी है और वर्कशॉप के जितने भी है वो सब है. तो इसी के साथ मैं यहीं पे एंड करती हूँ. जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ. तब तक के लिए सेफ रहिए, हेल्दी रहिए. थैंक यू.